गर्मी के इस मौसम में तन बदन को रिफ़्रेश करने के लिए मैं लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और यम्मी सी ड्रिंक। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे एक गिलास में 2 चम्मच चीनी ले लेंगे। मैं यहाँ पर पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। उसमें डालेंगे थोड़ा सा सफ़ेद नमक, थोड़ा काला नमक, आधा चम्मच डालेंगे यहाँ पर चाट मसाला, आधा नींबू लेंगे, उसको भी इसमें निचोड़ लेंगे। और नींबू निचोड़ लेने के बाद 1 गिलास इसमें पानी डालेंगे और उसके बाद 4 से 5 पुदीने की पत्ते लेंगे जिनको हाथों से तोड़ के डाल लिया है। थोड़ी सी डालेंगे इसमें आइस क्यूब। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए तैयार हो गई हमारी टेस्टी और रिफ़्रेशिंग करने वाली ड्रिंक। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।